हेलो गाइस, व्हाट्स अप माय चैनल। आज की वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ अलग अलग टाइप की गाड़ियाँ। और सबसे पहली गाड़ी मैं दिखाने वाला हूँ, देखो गाइस, इसके दरवाजे खुलते हैं और कुछ नहीं खुलता। और इस ये मेरी दूसरी गाड़ी। और गाइस मेरे पास में एक बात बोलना कलेक्शन है ऐसा। और देखो इसके दरवाजे भी खुलते हैं, इसकी डिक्की भी खुलती है। इसका नाम है मर्सिडीज। और ये है एक, इसका नाम है, कौन सी है, ट्रक है ये। और देखो इसका बस यही खुलता है और कुछ नहीं। और ये है हॉट ट्रक है, इसका नाम हॉट व्हील्स की जैसी दिखती है ये, पर ये हॉट ट्रक है, हॉट व्हील्स की कॉपी। और आलू की गाड़ी है, हाँ ये पुलिस है कार। इसके दरवाजे खुलते और अंदर से देखो इसका स्टीयरिंग भी हिलता अंदर से, और इसकी डिक्की भी खुलती है यहाँ से। ये पिकअप ट्रक भी बोल सकते हैं इसको। और हमारी दूसरी गाड़ी है ये, और ये एक ऑफ रोड कार, बस ये चलती है ऐसे, ये देखो। मैं अगली वीडियो में इसको भी दिखाने वाला हूँ। और अब सबसे आखिरी गाड़ी रोल्स रॉयस, इसका ये खुलता है और ये भी खुलता है। और ये देखो गाइस, इसको बोलते हैं बोनट। और इसके दरवाजे भी खुलते हैं, पीछे के भी दरवाजे खुलते हैं और डिक्की भी खुलती है। ये देखो क्या मस्त लग रही है अंदर से, तो देखो। अब मैं बंद करने वाला हूँ। और आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करो।